વડોદરામાં સરદાર રાઈટ વન ફિફટી એકતા પદયાત્રા સાતમા દિવસે કાર્યારોહણથી નીકળી હતી જેમાં કેન્દ્રીય મંત્રી રાજનાથ રાજનાથસિંહ મનસુખ માંડવીયા ઉત્તરાખંડના મુખ્યમંત્રી પુષ્કર સિંહ ધામી તેમજ રાજ્યના મંત્રી કુંવરજી બાવળિયા સહિત મહાનુભાવો સામેલ થયા હતા કેન્દ્રીય સંરક્ષણ મંત્રી રાજનાથ રાજનાથસિંહે જનસભાને સંબોધિત કરતા કહ્યું હતું કે સરદાર પટેલના કાર્યને બિરદાવ્યું હતું તેમણે કહ્યું પદયાત્રા સાદલી ખાતે પહોંચતા ઠેર ઠેર પુષ્પવર્ષા કરવામાં આવી હતી તો બાળકોએ જયનાદ કર્યો હતો मेरे बहनों भाइयों आज हम सब यहां पर सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक सौ पचासवीं जयंती मनाने के लिए एकत्रित हुए हैं सारे देश में इस वर्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती मनाई जाएगी और यह कल्पना यदि किसी ने दी है इसी गुजरात की धरती पर पैदा हुए गुजरात की मां की कोख से पैदा हुए आज के भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने दी है मेरे बहनों भाई भारत आधुनिक भारत के निर्माता सरदार पटेल साहब थे तो इसमें कोई अतिश्रुष्टि नहीं होगी उन्हीं के पद चिन्हों पर चलते हुए उसी प्रेरणा से आज हमारे प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में एक भारत श्रेष्ठ भारत की कल्पना को साकार किया जा रहा है आज कश्मीर के अंदर धारा 370 समाप्त हो रही है कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक भारत को जोड़ा जा रहा है उत्तराखंड राज्य के अंदर भी हम एक भारत श्रेष्ठ भारत की कल्पना को लेकर कि भारत मजबूत रहे देश के अंदर रहने वाले लोगों के लिए सबके लिए एक समान कानून हमने समान नागरिक संहिता का कानून प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की प्रेरणा से उनके मार्गदर्शन वहाँ लागू कर दिया है